सो हेलो एवरीवन, दिस इज योर दोस्त नैनिश मुंबई से राइडर एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। ये वीडियो जो हमारी आ रही है भाई 6 महीने के बाद आ रही। 6-7 महीने का कुछ गैप हो गया था। तो बात ऐसी है कि वीडियोस तो बना रहा था मैं, बट वो कुछ थोड़ा कभी कभी बनाता था, कभी नहीं बनाता था। और उसकी वजह से मेरा क्या हुआ था, मुझे कुछ गैप लेना पड़ा। एक्चुअली 2-3 रीजंस थे। उसमें से एक रीज़न ये भी था कि मेरा फादर इन लॉ का स्पाइन का ऑपरेशन हुआ था करीबन कुछ अप्रैल में। सो अप्रैल से ही मतलब मेरा वीडियोस बनाना बंद हो गया था। उसके बाद जो रीज़न था वो मैंने अपना जॉब है वो स्विच कर दिया था। तो जहाँ पे मैं पहले काम करता था वहाँ से अभी स्विच हो गया हूँ, और अभी जहाँ पे काम कर रहा हूँ भाई साहब बताऊँगा आपको फ्यूचर में। बाकी की भी और कुछ चीज़ें हैं और कुछ सरप्राइजेस आपके लिए जो मैं बताऊँगा। तो यही कुछ रीजंस थे जिसकी वजह से ये इतना बड़ा गैप हो गया। एंड ठीक है, कोई बात नहीं, हम फिर से एक शुरुआत करते हैं। हम अभी इसे वीडियो बनाएंगे, मतलब प्रॉमिस तो कर रहा हूँ। तो भाई आप तो मेरे को, तो आज ये जो वीडियो है वो है हमारे CBR 250 के लिए। पिछले 2 महीने से मेरे बाइक में आवाज़ कुछ ज़्यादा ही बढ़ गई है, जो टिक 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 ऐसा कुछ आवाज़ आ रहा था एंड बाद में थोड़ा बढ़ने लग गया और अभी ज़्यादा बढ़ने लग गया। बाइक का पिकअप ड्रॉप हो गया। मेरी बाइक अभी टॉप स्पीड 6 गियर पे सिर्फ 60 अबाव जाती नहीं है। और अभी ही मैंने बहुत सारा इस पर रिसर्च किया, 2-3 मैकेनिक से पूछा भाई क्या रीज़न है। तो उन्होंने बोला भाई आपका टैपेट का साउंड है, कोई बोलता है कि चेन का साउंड आ रहा है, कोई बोलता है कि टाइमिंग चेन का है। तो फिर मैंने बोला ठीक है भाई। तो हमने रिहान से भी भाई कंफर्म किया, भाई तू एक काम कर, तू पूरा दिन ले ले, उस पर रिसर्च कर और देख ले क्या इशू है। तभी रिहान ने उसको चेक किया और तभी मालूम पड़ा कि रॉकराम और उसका जो केम शाफ्ट है उसका इशू है। तो मैंने बोला ठीक है चलेगा, कोई बात नहीं, हम ओपन करके देख ले। ओपन करने पता चला कि उसका जो केम शाफ्ट था वो कट हो गया था, रॉकराम भी लूज़ हो गए थे। एंड फिर उसके ऊपर हमारा ये ही कंक्लूजन आया कि हमको ये चेंज करना पड़ेगा, 2 रॉकराम और 2 केम शाफ्ट। और ये जो पार्ट्स है मुझे पता है आपको, जैसा कि कहीं पे मिलते नहीं, तो मैंने आपको सजेस्ट किया कांदिवली में एक जॉय ऑटो पार्ट्स है कि वहाँ पे आप चेक कर सकते हो। वैसे मैंने चेक किया और मुझे वो जल्दी नहीं मिला, बट मुझे वो एक 4-5 दिनों के अंदर मिल गया। तो वहाँ पे अवेलेबल था, तो उन्होंने मुझे ढूंढ के दे दिया। तो मैंने बोला ओके चलो भाई, अभी हो ही रहा है, पार्ट्स मिल गए, चलो। इंजन ऑयल मैंने मंगा लिया 15W50 जो मैं यूज़ करता हूँ सेमी सिंथेटिक, वो ही इंजन ऑयल में मुझे परवड़ता है और वो ही इंजन ऑयल बेस्ट है भाई मेरे लिए, मेरे CBR 250 के लिए। पिकअप उसका जो ड्रॉप हुआ है मुझे कुछ बिल्कुल पता नहीं है कि वो क्या रीज़न की वजह से हुआ है। वो वही रीज़न है उसका, रॉकराम का और जो केम शाफ्ट है उसका, या फिर उसका क्लच प्लेट उड़ गया भाई। तो क्लच प्लेट उड़ गया तो क्लच प्लेट तो डालना पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है, ऑयल तो नया डाल ही रहे हैं। तो लेट्स सी। फिलहाल अभी जो कटा है वो है अराउंड 5,500 इंक्लूडिंग ऑयल एंड 2 केम शाफ्ट और 2 रॉकराम। ये जल्दी उड़ते नहीं है, स्पेसिफिकली आपको मैं बता दूं। ये बहुत सारे किलोमीटर्स के बाद, अराउंड 30-40,000 किलोमीटर्स के बाद उड़ने के चांसेस है, जो कि मेरा उड़ा है 60,000 किलोमीटर्स के बाद में। उसके पहले गाड़ी पे कुछ काम नहीं हुआ था। जब मैंने सेकंड्स में भी लिया था गाड़ी पे कोई काम नहीं था, इंजन पूरा टाइट सील पैक था, कुछ काम नहीं। तो कोई बात नहीं, देख लेते हैं आज। अभी रियान तो बोल रहा है, तो हम अभी जा रहे हैं रियान के गैराज पे। सॉरी आपको इतना पकाने के लिए, बट आपको पता चलना ज़रूरी था ना कि क्या रीज़न की वजह से ये वीडियो नहीं बना रहा है बंदा। और अभी शायद से मेरा एक सब्सक्राइबर भी वापस आएगा, क्योंकि उसको मैंने रेफरेंस दिया था रिहान का और उसने 250 उसके पास से करवाई। पहला जहाँ पे कराता था वहाँ पे सही नहीं होती थी, और जहाँ पे भी उसने रियान पे कराया, रियान के पास उसने काम करा और वो अभी सही चल रही है। तो ही इज़ लाइक उसको टायर्स चेंज करने हैं। तो मैंने बोला ठीक है भाई आजा, अपना मीटअप भी हो जाएगा। तो लेट्स सी, अगर वो आता है तो हम मिलेंगे, नहीं आता तो अपना काम तो चल ही रहा है, चलेगा। सो सी यू एट रियान गैरेज। मेरा गोप्रो का जो बैटरी है वो ख़राब हो गया है, वो मुझे नया मंगाना पड़ेगा अमेज़ोन से। उसलिए मैं भी कुछ ड्राइव करते टाइम शूट नहीं कर पाऊँगा, पर बाइक की कंडीशन आपको मैं बता दूंगा जो है, और उधर जाने के बाद जो काम चलेगा उसके बारे में हम बात करेंगे। चलो लेट्स गो। तो फिलहाल अभी ये कंडीशन है बाइक का, ये पिछले 1 महीने से ना धुली हुई है और बहुत सारा काम बाकी है, स्क्रैचेस वैचेस सब हो गए, खड़ी रह के गाड़ी गंदी हो गई है। फिर अभी कुछ दिन पहले किसी ने अपनी मरवाई थी इस पर, तो ये भी टूट गया है, तो ये भी चेंज करना पड़ेगा। बट फिलहाल अपना जो काम है वो है इंजन का। अभी चालू करके बता दो कैसा साउंड आ रहा है उसमें। ये इंजन चालू, इग्निशन चालू करके ये किल स्विच, तो ये इतना गंदा आवाज़ आ रहा है भाई। अभी इसका ही सोल्यूशन देखना है कि क्या हो रहा है। तो अभी अपना बाइक का काम चालू हो गया है,
फिलहाल अभी पूरी बॉडी ओपन करके अंदर का माल मटेरियल निकाल दिया जाएगा। तो बस ये जो पार्ट अभी है ये केम शाफ्ट ये नया है, वैसे इसका जो दूसरा सेट है इसके अंदर रॉकर आर्म है, जो कि ये कुछ ऐसा होगा। अभी ये जो है वो पूरा घिस गया है भाई, पूरा लूज़ हो गया, ये ख़त्म हो गया है। उसी तरह ये इंजन में अगर आप देखेंगे तो यहाँ का ये जो छोटे छोटे हैं ना ये सिम लगते हैं, ये चारों सिम जगह पर है, बट रॉकर का जो बेरिंग था वो टूट गया, वो यहीं पे कहीं से रखा था अंदर। हाँ तो ये पूरा पीसीस में टूट गया था अंदर, तो ठीक है कोई नहीं, ये सब बेरिंग का ही पीसीस है। तो नसीब का बात ये है कि अंदर का जो बेरिंग टूटा था भाई वो इंजन में कहीं पे फंसा नहीं, टूट के 2-3 पीसेस में हो गया था, बट ठीक है कोई नहीं, नया रॉकर आर्म में तो आएगा ये बेरिंग, कुछ उसको पाइप बेरिंग जैसा ऐसा रहता है, वो छोटा कांडी बेरिंग बोलते हैं लोग के भाषा में भी, मेरे को क्या बोलते हैं मेरे को पता नहीं, मैंने आपको दिखा दिया। तो जब भी नया लगेगा तभी होप सो कि जो अपना प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो लेट्स सी अभी क्या होता है। एंड गाइस दिस इज़ माई सब्सक्राइबर प्रतीक, एंड ये उसका CBR है जहाँ पे खड़ा है वो। सो मेरा बात बहुत हो रहा था इंस्टा पे कि भाई मिलेंगे, तो आज जाके मिले। धूप की वजह से ये आईफोन का यही प्रॉब्लम है, तो आज जाके मिले हैं। सो लेट्स सी, अभी मीटअप हो गया है, कुछ प्लान्स बनेंगे, तो भाई साहब आएंगे, आएगा ना भाई? डेफिनेटली यार, तो आएंगे। तो उसका भी कुछ बाइक का काम था जो लास्ट मंथ में आई थिंक किया था, तो मैंने रेफरेंस दिया था यहाँ पे रियान को, और यहाँ पे आ गया था। और अभी कैसा चल रहा है? परफेक्ट। एंड हाउ डू यू फील लाइक बीइंग अ CBR ओनर? मतलब बहुत लोगों का प्रॉब्लम तो ना कि भाई CBR टूल्स के ऐसा है, अभी मेरे हिसाब से क्या लगता है? I kid you not, I have ridden many vehicles, but to talk it in English, I am enjoying it day in and day out. That one stroke of throttle यार घुमा दो बस and you have all the power in your hands. It's amazing यार, मतलब there are all the KTMs and all the other vehicles in the world on one side and then the CBR is on the other. It's amazing. CBR 250 का क्रेज़ ही अलग है। तो जैसा मेरे को बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन आता है कि भाई CBR क्या लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। मैंने एक लास्ट ईयर आई थिंक एक डेढ़ साल पहले, 1.5-2 साल हो गया रहेगा, जब मैंने वीडियो बनाया था कि अभी आपको 2022 में यही तरह की बात है कि लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। बट अभी मैं ये बाइक का भी काम हो जाएगा ना, मैं फिर से एक बार वीडियो बनाऊँगा। जो अभी नए राइडर्स है या जिनको लेना है सेकंड में ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं, गाड़ी देख के लो, इंजन देख लो, मैकेनिक को दिखाओ, एंड तभी हम एक कंपैरिजन वीडियो बनाएंगे कि भाई हमें 2025 में ये लेना चाहिए कि 2024 तो ऑलमोस्ट एंड होने आया, दिसंबर है भाई, नवंबर है, अभी दिसंबर आएगा ख़त्म हो जाएगा, तो 25 में लेना चाहिए कि नहीं, वो वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। और अगर राइड बनती है तो राइड का भी बहुत जल्द वीडियो बनाऊंगा। तो अपने वापस से जो डेली ब्लॉग्स है वो स्टार्ट हो जाएंगे। पिछले 5-6 महीने का गैप के लिए गाइड सॉरी गाइज, बट समझ सकते हैं एज अ सब्सक्राइबर भी समझ सकते हैं भाई, छोटा मोटा वीडियो बना लेता हूँ कहीं ना कहीं सही से, तो बस ऐसे सपोर्ट करो। आगे का जो गाड़ी का वीडियो है वो मैं आपको दिखाते रहूँगा, तो जब भी नया लगेगा उसके बाद कैसा आवाज़ आएगा वो भी अपन देखो। तो अभी ये जो नया रॉकर है ये नया डाला गया, दोनों नया रॉकर हम डाला है, और अभी इसके अंदर केम शाफ्ट लगेगा। फिलहाल गाड़ी में बाकी कोई अंदर कोई हिट तो लगा नहीं, तो ये अपना केम शाफ्ट भी लग गया अभी, ये इन वाला है, ये एल वाला है अंदर आगे, ये नया केम शाफ्ट और नया रॉकर दोनों इधर ही लग गया। तो बीच में नया स्पार्क प्लग डाल रहे हैं हम, इतना भी मतलब खर्चा कर दिया ही है, तो थोड़ा 200-250 रुपये और। तो अभी ये बाइक का टांकी लग गया है, अंदर का सब काम होके, तो पेट्रोल डाल के हमने गाड़ी स्टार्ट कर दी। अरे भाई आवाज़ गायब, एक नंबर साउंड पूरा गायब हो गया, जो आ रहा था इंजन के पास का साउंड जो आता था टिक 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 टिक, पूरा इंजन का साउंड गायब हो गया।
तो ये जो पुराना वाला केम शाफ्ट है ना, ये ऐसा कट गया था यहाँ पे, अगर आपको दिख रहा है। उसी तरह ये वाला भी कटा होगा, ये वाला भी कटा है यहाँ पे, ये वजह से वो ज़्यादा साउंड आ रहा था। और भाई ये अचानक से मेरे को गैरेज पे ये गाड़ी दिखी भाई, ये है CBR 2018 की मॉडल। और अचानक से वो सर जा रहे थे यहाँ से, उनकी गाड़ी उन्होंने रुका दी, कुछ उनका ये ऑयल का कुछ कैप टूट गया था वो लगाने के लिए। बट जो देखो यार, ये ऐसी दिखती है विथ ग्राफिक्स, क्या ग्राफिक्स बना है, बहुत ही कूल लग रहा है और बहुत ही प्यारा लग रहा है ग्राफिक्स। मतलब यार मान गए, सही है। मतलब वो जो डिटेलिंग है ना, ये जो एक्चुअल कलर था इसका वो था ग्रे, मैट ग्रे, और फ्लोरोसेंट कलर में जो आता है ग्रीन में। एंड ये वो LED हेडलैम्प वाला है, जैसा हेडलैम्प इसका LED वाला है, बट दिखने में बहुत ही प्यारी दिख रही है बाइक। सो नाउ दिस इज़ टाइम फॉर इंजन ऑयल। बड़े ये है अपना इंजन ऑयल 5100 15W50 वाला। ये मैं मोस्टली सजेस्ट करता हूँ अपने जितने भी सब्सक्राइबर्स है या जितने भी CBR ओनर्स है उनके लिए। सेमी सिंथेटिक में बजट में बहुत ही अच्छा ऑयल है। इसमें अगर आपको सिंथेटिक में चाहिए तो 7100 पे आता है, 7100 20W50, एंड वो भी बहुत अच्छा है। वो फुल सिंथेटिक में, सेमी सिंथेटिक में बहुत अच्छा है। 10W50 से बहुत अच्छा है अपने CBR के लिए। अभी बात आती है अपने ऑयल चेंज की। जैसे ऑयल चेंज करते हैं ना, तो ऑयल चेंज के साथ अपने को ऑयल फ़िल्टर भी चेंज करना पड़ता है, जो कि बहुत गंदा हो गया था ये ऑयल फ़िल्टर। तो ये हमने भी चेंज कर दिया है। तो अगर लोगों को पता नहीं है तो मैं आपको ये बता दूं कि CBR का जो ऑयल फ़िल्टर आता है वो आता है अराउंड 275-300 समथिंग। और ये जो है वो ये ओरिजिनल CBR का नहीं है, ये है बजाज का। तो उसी तरह मैं पिछले बार भी बजाज का लगा था, अभी इस बार भी बजाज का लगा रहा हूँ, क्योंकि बजाज भी सेम यही साइज़ का ऑयल फ़िल्टर देता है, जो देता है सिर्फ 50 रुपीज़ में। और ये जो ऑयल फ़िल्टर मैंने लगाया है वो भी ये है बजाज का ऑयल फ़िल्टर, बजाज डिस्कवर का। सिर्फ स्प्रिंग मेरा जो पुराने वाला लगा दिया, अंदर जो लगा दिया उसने फ़िलहाल लगा दिया, मेरे को दिखाने के लिए वक्त मिला नहीं। ये उसका पैकेट था, देखो ये बजाज का ही है, तो इसके अंदर वो था, तो 50 रुपीज़ में आ गया। तो अभी ये हम इंजन ऑयल जो अपना है वो डाल रहे हैं इसके अंदर। इसमें टोटल 1.5 इंजन ऑयल लगता है, 1.5 लीटर का, और अपना जो बॉटल है 1 लीटर का है। तो मेरे पास 2 बॉटल है, बचा हुआ 500 ml फिर मैं टॉपअप के लिए यूज़ करता हूँ, जो आराम से मुझे अराउंड 5000 किलोमीटर 6000 किलोमीटर तक यूज़ हो जाता है। तो फिलहाल अभी गाड़ी हो गई है मेरी रेडी, और अभी गाड़ी का काम हो गया, और नया काम अभी बता दिया है रियान ने, पैसा बढ़ाता है बाकी कुछ नहीं है। पीछे का बनाना है। पीछे का बनाना है, ये कौन सेट का काम बढ़ा दिया है। एक्चुअली गाड़ी थोड़ा चल रहा था रफ, तो मेरे को लगा ही कौन सेट का काम रहेगा, तो अभी कौन सेट का कराएंगे, बट अभी तो नहीं कर पाएंगे, वो मैं कल करूँगा। और वो कौन सेट का भी पहला वीडियो मैंने डाला हुआ है, तो वो वीडियो फ़िलहाल वापस डालने की ज़रूरत नहीं है, तो मैं कल इससे करा के ले लूँगा। अभी निकलने का टाइम हो गया अपना, बज रहे हैं 6:30 होने आया, तो ठीक है निकलते हम लोग। तो गाइज़ आज के लिए जो नॉलेज था आपको मैंने दे दिया है CBR पे, जिसका काम था अपना रॉकर आर्म और उसका केम शाफ्ट का। तो रेस्ट अभी गाड़ी तो स्मूथ चल रही है, फिलहाल देखेंगे भी हफ्ता भर चला कि नहीं, तो मैं आके फिर से रियान को परेशान करने वाला ही हूँ, इतना तो श्योर है। तो आज जो हमें साथ दिया है, जो मेरे जो सब्सक्राइबर है भाई, अभी तो सब्सक्राइबर नहीं, अभी तो फ्रेंड है हम लोग। अभी जो पूरा काम अपना हो गया है, और आज का पूरा दिन मेरे साथ में भाई, जितना मैंने इधर टाइम डाला उतना प्रतीक ने भी डाला है, और उसका भी गाड़ी के बारे में बहुत कुछ बात किया हम लोग, जो पे खड़ी है अभी। और एक सब्सक्राइबर मिले थे मेरे, तो उनका भी बाइक बहुत अच्छा ग्राफिक है, वो तो मैंने उनको इंस्टा पे भी रिक्वेस्ट भेजा है, तो भी उनसे बात होगी, तो उनसे भी मैं डिटेल निकालूंगा कि कहाँ से उन्होंने बनाया, तो फ्यूचर में कभी अपने को चाहिए रहेगा तो हम जाके कर सकते हैं वहाँ पे। तो आज का वीडियो जो था वो यही तक का था, इतना ही था, बहुत दिन बाद बनाया इसलिए सॉरी, माफ़ी चाहता हूँ। और अभी आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक करो और कमेंट करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। और अगर CBR 250 के बारे में कोई भी डाउट हो तो बिंदास, विदाउट एनी डाउट शट हेजिटेशन, जो भी है सब रख के साइड में मेरे को कमेंट करो। चाहिए तो पर्सनली मैं जो इंस्टा का ID डाला हुआ है उस पर मैसेज करो, हम बात करके सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो आज फॉलो हिम ऑन Instagram as well. थैंक यू, एंड आज के लिए बस इतना ही। सो मुंबई सा राइडर साइनिंग ऑफ, बाय।